हेलो गाइस, देखो ये है रेडमी नोट 10 प्रो एंड फ़ोन का जो प्रॉब्लम है, फ़ोन वॉल्यूम काम नहीं कर रहा है, यानी कि वॉल्यूम साउंड नहीं आ रहा है। एंड फ़ोन कैमरा प्रॉब्लम है, यानी कि हम अगर इसको फ़ोन कैमरा में डाइवर्ट करें तो ये फ़ोन कैमरा नहीं हो रहा है। ये है इसका प्रॉब्लम। इसका सॉल्यूशन एक ही सॉल्यूशन है जो आगे हम आपको दिखाएंगे। तो इधर उधर कई काम करने पर ये सॉल्यूशन नहीं होता है, इसको एक ही जगह में काम करना पड़ेगा ताकि ये एक ही बार में सभी सॉल्यूशन हो जाएगा। यानी कि कैमरा, साउंड, माइक जो प्रॉब्लम है ना, ये एक ही बार में सॉल्यूशन हो जाएगा। जस्ट हमको एक सीपीयू में काम करना पड़ेगा। तो देखो दोस्तों, ये सेटिंग वगैरह हम सब कुछ देख लिया है। ये साउंड भी काम नहीं कर रहा है एंड फ़ोन कैमरा भी। देखिए, हम इसको ट्राई करेंगे फ़ोन कैमरा कन्वर्ट करने के लिए, बट ये कन्वर्ट नहीं होता है, हमको बैक कैमरा में धकेल देता है। तो ये है इसका प्रॉब्लम। नॉट ओनली रेडमी 10 प्रो, पोको X3, पोको X3 प्रो, पोको M2 प्रो, जो कोई भी मॉडल है एक्सेट्रा जो मॉडल है, सभी फ़ोन में ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो क्यों आ रहा है ये दोस्तों, हम आपको बताएंगे। ये जो CPU के अंदर जो ब्लैक पेस्टेड जो ग्लू रहता है, वो ज़्यादा हीट होने के कारण से आपस में मेल्ट होने पर ये प्रॉब्लम आता है। तो हमको क्या करना पड़ेगा, देखो हम इसको सेटिंग में रिस्टार्ट करेंगे तो भी ये सॉल्यूशन नहीं होगा। तो हमको क्या करना पड़ेगा, इस प्रॉब्लम को सॉल्यूशन के लिए हमको CPU उठाना पड़ेगा एंड CPU के अंदर जो ब्लैक पेस्टेड रहता है उसको हमको क्लीन करना पड़ेगा एंड रिबॉल करके लगाने दे पर ये 100% सॉल्यूशन हो जाता है। तो देखो दोस्तों, ये टाइमिंग का खेल है एंड टाइम लगता है इसको करने में। तो हम दिखाएंगे आपको, बट प्रॉब्लम आपको बता दिया है। ये CPU से प्रॉब्लम है एंड इसको रिबॉलिंग करना पड़ेगा, नहीं तो ये सॉल्यूशन नहीं होगा। तो अभी तक के लिए इतना ही। नेक्स्ट कंटेंट में आपके साथ इन टॉपिक में मुलाकात होगा।